तो अगर तुम भी खांसी जुकाम से जूझ रहे हो तो गलती से भी ये 3 दवाई मत लेना, वरना डायरेक्ट यमराज के पास का टिकट कटेगा। इस दवाई की वजह से अब तक 21 लोगों की हो चुकी है। एमपी में इन 3 दवाइयों को बैन कर दिया गया बिकॉज इसके अंदर डी एथिलाइन ग्लाइकोल पाया गया, जो कि आपकी बॉडी के अंदर जाके एडीएच और एएलडीएच एंजाइम्स के मदद से मेटाबॉलिज होता है, जिससे डीजीए और डीईजी बनता है। इससे किडनी फेलियर, कोमा में जाना, एब्डोमिनल पेन या फिर कभी कभी तक हो सकती है। ये 3 दवाई कोल्ड्रिफ, रिलीफ और रेस्पी फ्रेश टीआर है। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए राधे राधे।